अगर आप भी हर बात पर झकास बोलते हैं या इसका इस्तेमाल अपनी वीडियोस में करते हैं तो रुक जाइए। दरअसल हाल ही में बॉलीवुड अभिनेता अनिल कपूर ने दिल्ली हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की थी, जिसमें उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उनकी तस्वीर और डायलॉग का गलत इस्तेमाल किया जाता है। अभिनेता का मानना है कि इससे उनकी इमेज खराब होती है और पर्सनालिटी पर भी असर पड़ता है। इस पर दिल्ली हाईकोर्ट ने अभिनेता के पक्ष में फैसला सुनाते हुए कहा है कि अभिनेता की तस्वीर, आवाज या नाम का उनकी इजाजत के बिना इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। अब अगर उनके डायलॉग या नाम का इस्तेमाल करना है तो इसके लिए इजाजत लेनी पड़ेगी। तो अगर आप भी उनके डायलॉग का इस्तेमाल अपनी वीडियोस में करते हैं तो आपको सावधान रहना चाहिए। इस पर आपकी क्या राय है, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।